नमस्कार, आज मैं जिन्दगी को लेकर कवी सुदर्शन फकीर जी की ये कागस के कष्टी, ये बारिश का पानी, ये कविता पाठ करने वाली हूँ, ये चंद लाइने जिन्दगी को बरेही गहराईयों से बया कर जाती हैं। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, चाहे छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लोटा दो बच्पन का साबन, वो कागस की गष्टी, वो बारिश का पानी। मुहले की सबसे निशानी पुरानी, वो बुढिया, जिसे बच्चे कहते थे नानी, वो नानी की बातों में पडियों का डेरा, वो चहरी की जुडियों में सदियों का घेरा, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, वो छोटी सी राते, वो लंबी कहानी। कभी धूप में अपने घर से निकलना, वो चिरिया, वो बुलबुल, बुदितली पकड़ना, वो गुणिया के शादी में लरना जगरना, वो जूलों से गिरना, वो गिर के संभलना। वो पीतल के छलों के प्यारे से तोफे, वो टूटी हुई चूडियों के निशानी। कभी रेत के उँचे ठीलों पे जाना, घरों दे बनाना, बना के मिटाना। वो मासूम चाहत की तस्वीर अपनी, वो ख्वाबों ख्यालों की जागीर अपनी। ना दुनिया का गम्था, ना रिष्टों के बंधन। बरी खोब सूरत थी वो जिन्दगानी। धन्यवाद।